पाकिस्तान को इस वक्त शदीद मुशी बहरान का सामना है जरा आमदन महदूद और अखराज में इजाफे की वजह से मुल्क की ज़र मुबादला के केखायर तेजी से कम हो रहे हैं ऐसे में अगर पाकिस्तान पर कोई मुश्किल आती है तो इससे सिर्फ हुकूमत नहीं बल्कि अवाम भी शदीद मुतासर होंगे ये मुश्किल कितनी खतरनाक हो सकती हैं ये जानने के लिए सिर्फ श्रीलंका की मिसाल काफी है जहां मीशत दिवालिया होने के बाद हर चीज की कीमत इतनी बढ़ चुकी है कि वो आम लोगों की पहुंच से दूर हो चुकी है मसलन पेट्रोल 150 से बढ़कर दो सौ यानी डबल के करीब सिर्फ दो माह में पहुंच गया है पाकिस्तान में हुकूमत के साथ साथ हम आम आवाम भी अगर आज से कोशिश करना शुरू करें तो अपने मुल्क को मुश्किल सूरत हाल से बचा सकते हैं आइए देखते हैं कि अवाम यानी हम और आप कैसे मुशी बहरान से निमटने के लिए पाकिस्तान और हुकूमत की मदद कर सकते हैं नंबर एक सफरी अखराजात में कमी पाकिस्तान को पेट्रोलियम मसनुआत की इम्पोर्ट पर सालाना 17 अरब डॉलर की अदायगी करना पड़ता है लेकिन हम थोड़ी सी कोशिश से गाड़ी का इस्तेमाल कम करके हुकूमत को सालाना 300 डॉलर तक यानी गाड़ी इस्तेमाल करने वाला हर शहरी तकरीबन साठ हजार रुपए का फायदा पहुंचा सकता है जिससे हमारा इम्पोर्ट बिल कम होगा और पाकिस्तान को अदायगी के लिए दरपेश मुश्किल में भी कमी होगी फोन्स की दरामदाद में कमी पाकिस्तान में महंगे मोबाइल फोन्स रखना एक फैशन बन चुका है और लोग नए नए मॉडल्स के मोबाइल फोन खरीदना पसंद करते हैं लेकिन ये जान ले के बैरून ममालिक से मोबाइल फोन इम्पोर्ट करना भी पाकिस्तान की मीशत पर बहुत भारी पड़ता है मुल्क में गुजशतर साल तकरीबन डेढ़ अरब डॉलर के मोबाइल फोन दरामद किए गए महंगे फोन्स की खरीदारी का सिलसिला कुछ अरसे के लिए रोक कर पाकिस्तान को भारी बिल्स की अदायगी से बचाने में अपना किरदार अदा कर सकते हैं इम्पोर्टेड गाड़ियों की खरीदारी एक तरफ खाने पीने की अशिया की कीमतें कंट्रोल से बाहर जा रही हैं, तो दूसरी तरफ पेट्रोल की कीमत भी काबू में आना मुश्किल है ऐसे में मुल्क में महंगी गाड़ियाँ मंगवाना किसी भी तरह दानिशमंदाना इकदाम नहीं हो सकता पाकिस्तान ने गुजशत साल ढाई अरब डॉलर से जायद की गाड़ियाँ इम्पोर्ट की अगर पाकिस्तानी अवाम बहरान के दौरान गैर जरूरी गाड़ियां मंगवाना बंद कर दें तो मुल्क पर मुशी दबाव कम हो सकता है चाय का इस्तेमाल कम करें पाकिस्तानी अवाम चाय के बहुत ज्यादा शौकीन हैं और यहाँ चाय के बगैर हर महफिल अधूरी समझी जाती है और यही वजह है कि पाकिस्तान पूरी दुनिया में चाय की पत्ती दरामद करने वाला सबसे बड़ा मुल्क बन चुका है और पाकिस्तानियों के चाय के इस शौक को पूरा करने के लिए हुकूमत को सालाना तकरीबन 600 मिलियन डॉलर तक खर्च करना पड़ते हैं लेकिन अगर आम आवाम चाय का इस्तेमाल कम कर देते हैं तो पाकिस्तान का दर्द सर कम हो सकता है ब्रांडेड अशिया का इस्तेमाल रोके हमारे मुल्क में और कुछ हो या ना हो दिखावे के लिए ब्रेंडेड अशिया का इस्तेमाल जरूर किया जाता है लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि इन अशिया के लिए हुकूमत को भारी जरा मुबादला बैरून ममालिक को अदा करना पड़ता है जिसके असरात हमारी रोज़मर्रा जिंदगियों पर भी होते हैं अगर हम ब्रांडेड अशिया के बजाय नस्बता सस्ती और मकामी अशिया को तरजीह दें तो हमारी मुशी मुश्किल काफी हद तक कम हो सकती हैं खुर्दुनी तेल पाकिस्तान में खुर्दुनी तेल भी पेट्रोल की तरह मीशत पर बहुत भारी पड़ता है। हैरत की बात तो ये है कि मुल्क का सिर्फ 10 फीसद मकामी जबकि 90 फीसद खुर्दुनी तेल बैरून ममालिक से इम्पोर्ट करना पड़ता है और इसके लिए हुकूमत को तकरीबन चार अरब डॉलर तक अदा करने पड़ते हैं लेकिन महंगे और इम्पोर्टेड तेल का इस्तेमाल कम करके डॉलर को मुल्क से बाहर जाने से रोका जा सकता है बिजली का इस्तेमाल पाकिस्तान में बिजली की पैदावार के लिए भी तेल और गैस का ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है और बदकिस्मती से पाकिस्तान तेल और गैस दोनों चीजों के लिए खुद कफील नहीं है बल्कि तेल और गैस दरामद किया जाता है जिसकी वजह से हमारा इम्पोर्ट बिल बहुत बढ़ जाता है लेकिन अगर आवाम बतदरीज बिजली का इस्तेमाल कम करके सोलर सिस्टम की तरफ जाते हैं तो बिजली की पैदावार के लिए तेल और गैस का इस्तेमाल कम हो सकता है जो मीषत के लिए भी फायदेमंद होता है जिया रोके हमारे मुल्क में चीजों का जिया बहुत ज्यादा आम है जहाँ किसी को दो वक्त की रोटी मयसर नहीं वहीं कुछ लोग आधा खाना खाकर बाकी जाया कर देते हैं अगर हम इसराफ की ये आदत तब्दील कर लें, तो हमें अपने बजट को बेहतर बनाने में मदद मिल सकती है और अशिया की तलब में भी बेहतरी आ सकती है क्योंकि जब आप जरूरत से ज्यादा कोई चीज खरीद कर जखीरा कर लेते हैं तो मार्केट में उसकी खपत बढ़ जाती है और उसका कीमतों में इजाफे की सूरत में निकलता है बैरून ममालिक में कम सफर करें पाकिस्तान में बुरान की वजह से जर मुबादला के कम कम से कम होते जा रहे हैं। ऐसे में अगर शहरी बड़ी तादाद में बैरुन ममालिक का सफर करते हैं तो इसके लिए भी डॉलर में अदायगी करना पड़ती है जिससे मुल्क को मजीदी मसाइल का सामना करना पड़ सकता है लेकिन अगर आपका सफर नागुजीर नहीं है तो आप कुछ वक्त के लिए अपना इरादा मुलतवी करके मुल्क को मुश्किल से बचा सकते हैं खसूस तफरी के लिए जाने वाले बाहर से ज्यादा पाकिस्तान में सैर तफरी को तरजीब है तो इससे न सिर्फ मुल्क में सियात को फरोग मिलेगा बल्कि डॉलर को बैरूना मुल्क जाने ऐसी रोका जा सकता है ऑनलाइन आमदनी इस वक्त पूरी दुनिया में ऑनलाइन काम करने का रुझान बढ़ता जा रहा है और भारत ऑनलाइन खिदमत की फरामी के एवज करोड़ों डॉलर कमा रहा है जबकि हमारे नौजवान भी दुरुस्त रहनुमाई ना होने के बावजूद हजारों डॉलर कमा रहे हैं याद रखें इस वक्त पाकिस्तान को डॉलर्स की बहुत ज्यादा जरूरत है आप भी अपने बच्चों को ऑनलाइन आमदन के लिए तरबियत दें और ऑनलाइन काम करने की कोशिश करें ताकि ज्यादा से ज्यादा डॉलर्स पाकिस्तान के सिस्टम में शामिल हों और हमारा मुल्क मुशी मसाइल से छुटकारा हासिल कर सके